बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आई एम डॉक्टर आदिल DHMS। मेरे यूट्यूब चैनल के तमाम दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ आप सब खैर वाफियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान के अंदर रखे। जैसा कि आप जानते हैं, आपके अपने यूट्यूब चैनल होमियो विद आदिल पर आप मुझे देखते हैं। रोज़ किसी न किसी एक डिज़ीज़ पे बात होती है, रोज़ किसी न किसी एक मेडिसिन पर बात होती है। अल्हम्दुलिल्लाह आप लोगों को बहुत कुछ सीखने को मिलता है मेरे इस यूट्यूब चैनल से। कुछ ना कुछ तो आप लोगों को सीखने को मिलता ही होगा। तो मैं आज एक केस पर बात करूँगा। कुछ दिन पहले, आज से तकरीबन 10-15 दिन पहले मेरे पास एक पेशेंट आया था, मरीज़, अपना मियाँ वाली साइड से। मियाँ वाली से आए थे और उन्होंने मुझे बताया कि डॉक्टर साहब आपकी हमने वीडियो देखी हैं, जैसे कि आप 5 मिनट के अंदर पेशेंट को ठीक कर लेती हैं, जैसा कि आप 2 मिनट के अंदर आप अपने पेशेंट को ठीक कर लेती हैं। तो हमने आपकी वीडियो देखी हैं, तो आज हम आपके पास आए हैं। बस टाइम नहीं मिला क्योंकि मेरे पास थोड़ा सा पेशेंट ज़्यादा थे, जिसकी वजह से मैं वीडियो नहीं बना सका उनकी। कभी इंशाल्लाह वो पेशेंट मैं आपको ज़रूर दिखाऊंगा इंशाल्लाह। तो उन्होंने मुझे अपनी केस, मैंने जब उनकी केस ट्रैकिंग ली, जब उन्होंने अपने हवाले से A से लेके Z तक अपना सारा डेटा दिया, किस वजह से होता था, क्यों होता था, क्या वजह थी, मैंने उनको बोला कि आप मेन बातें बता दें, मसला क्या है आपको। कहते हैं डॉक्टर साहब जैसे सर्दियां आती हैं मुझे सांस की एलर्जी होना स्टार्ट हो जाती है। मैंने उनसे पूछा क्या आपको गर्मियों में सांस का प्रॉब्लम नहीं होता। कहते हैं नहीं जी, मुझे गर्मियों के अंदर सांस का प्रॉब्लम नहीं होता। जैसे ही सर्दी आना स्टार्ट होती हैं तो हमें काफ़ी सांस का प्रॉब्लम शुरू हो जाता है। तो मसलन मैंने उनसे पूछा थोड़ा सा मुझे बताएं, डस्ट से होती है, किस चीज़ से होती है। कहते हैं कि डॉक्टर साहब मैं जैसे अभी अपने रिश्तेदारों के हवाले चला जाता हूँ, अपने किसी कुलग के पास चला जाऊँ तो वहाँ पे कोल्ड ड्रिंक्स इस्तेमाल करें या कोई भी चीज़, ठंडी चीज़, कोई भी चीज़ इस्तेमाल करते हैं तो मुझे ना सांस का प्रॉब्लम होता है। तो सांस का प्रॉब्लम ऐसा होता है कि मेरे सांस रुक जाता है, उलझन महसूस होती है, सांस इतना घुटता है कि ऐसे महसूस होता है कि मैं मर जाऊंगा। उनके अपने उनकी अपनी ज़बान के लफ्ज़ हैं। कहते हैं कि ऐसे महसूस होता है मुझे जैसे मैं मर जाऊंगा, ऐसे उनका सांस घुटता है या सांस उनको नहीं आता था। मैंने उनको बोला कि ये तो कोई मसला नहीं है, अल्हम्दुलिल्लाह लोगों को भी हमने ठीक किया है, मेडिसिन हम देती हैं, करम मेरा रब करता है, तो अल्हम्दुलिल्लाह आप भी ठीक होंगे। मैंने उनको अपने पास यहाँ पे बिठा लिया और उनको बोला हाँ जी बैठ जाएं, नस्वार वगैरह कोई अपना नशे वाली कोई चीज़ें इस्तेमाल तो नहीं करते। कहते हैं नहीं जी मैं कोई चीज़ नहीं इस्तेमाल करता। तो मैंने उनको सबसे पहले मैंने उनको ये होम्योपैथी की मेडिसिन है सल्फ़र, हमेशा हर वीडियो के अंदर इसकी आप ज़ियारत करती हैं, सल्फ़र मैंने उनको इस्तेमाल कराई। और सल्फ़र इस्तेमाल करवाने के बाद 2 मिनट वेट किया, उसके बाद जो मेन मेडिसिन बनती थी वो थी एंटीमोनियम टार्ट। ये वाली मेडिसिन एंटीमोनियम टार्ट 200 के अंदर मैंने उनको इस्तेमाल करवाई। तो मैंने उनको बोला कि अब आप बैठ जाएं। बैठे तो 2 मिनट के बाद मैं हर पेशेंट से 2 मिनट के बाद मैं 1 मिनट या 2 मिनट के बाद मैं पेशेंट से पूछना स्टार्ट कर देता हूँ, हाँ जी आपको अफाका हुआ है या नहीं हुआ। कहने लगा बेहतर महसूस कर रहा हूँ। मैंने बोला कि भाई आपने मेरी तरफ नहीं देखना कि यार मैं डॉक्टर साहब की इंसल्ट कर दूंगा या उनकी इंसल्ट हो जाएगी, मैं उनको बोलूँगा कि यार आराम नहीं आया।
आपने ये चीज़ नहीं देखनी। आप मुझे ये चीज़ बताएं, अगर आपको अफाका हुआ है तब भी बताएं, अगर आपको अफाका नहीं हुआ तब भी आप मुझे बताएंगे। अफाका नहीं होगा मैं आपको मेडिसिन चेंज करके दूंगा। तो 2 मिनट के बाद जैसे ही टाइम गुजरा, 5 मिनट हुए ना, कहते हैं जी डॉक्टर साहब अल्हम्दुलिल्लाह उस रब का करम है कि मैं ठीक हो चुका हूँ, मैं ठीक हो चुका हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। कोई घुटन नहीं हो रहे, कोई उलझन नहीं हो रहे, सांस भी मेरा माशाल्लाह ठीक हो चुका है। मैंने बोला ठीक हो गया। मैंने उनको तकरीबन 5 दिन की मेडिसिन बनाकर दी। मैंने उनको बोला कि दोबारा आना है आपने मेरे पास, दोबारा अभी 2-3 दिन गुजरे हैं, मेरे पास दोबारा है। तो मैंने उनसे पूछा हाँ जी अब आप बताएं अभी आप अफाका है या नहीं। कहते हैं डॉक्टर साहब मैंने कोल्ड ड्रिंक्स मैंने यानी कि अब तो मैं ज़्यादा कोल्ड ड्रिंक्स में इस्तेमाल करने लग गया हूँ। अब अल्हम्दुलिल्लाह सुम अल्हम्दुलिल्लाह कोई ऐसा मुझे मर्ज नहीं हुआ, सुम अल्हम्दुलिल्लाह ऐसा कोई भी मुझे यानी कि दोबारा मुझे ना कोई सांस का मसला हुआ है और ना ही कोई सांस घुटना या सांस की एलर्जी होना। यानी कि अब मुझे ना तो कोई डस्ट से एलर्जी होती है और ना ही मुझे कोई कोल्ड ड्रिंक से होती है, ना मेरा सांस घुटता है, ना मुझे उलझन होती है। अब मुझे कुछ भी नहीं होता। 2-4 दिनों की बात है, उन्होंने मुझे बताया कि अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ। मैंने उनको फिर से मैंने तकरीबन 3 दिन की मेडिसिन मैंने उनको बना के दी। सुमा अल्हम्दुलिल्लाह उस रब का करम है, उस रब कायनात का करम है कि उसने मेरे जैसे गुनाहगार के हाथ में एक शिफा रखी है। यानी कि कोई भी पेशेंट आता है, कोई भी मरीज आता है, जब भी उसको मैं मेडिसिन देता हूँ उस रब का करम है कि उसको शफा हो जाती है अल्हम्दुलिल्लाह। मैं एक अदना सा गुनाहगार इंसान हूँ, उस रब का बड़ा करम है अल्हम्दुलिल्लाह। कोई भी पेशेंट होता है अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ, करती तब आराम है जब आपकी केस टेकिंग ठीक होगी, जब आप मेडिसिन सही तरीके के साथ सिलेक्ट करेंगे तब वो काम करेगी, वरना आप जो मर्जी कर लें कभी भी वो काम नहीं करेगी। फिर वही है, वो तकरीबन आप हफ्ते इस्तेमाल करेंगे और कम्बिनेशन इस्तेमाल करें, फिर वो उसने कभी जाके आराम कर देना है, ठीक है। लेकिन हर वीडियो के अंदर एक ही बात करता हूँ, जब भी आप मेडिसिन देंगे केस टेकिंग उसकी अच्छी करनी है, मेडिसिन आपने सेलेक्ट सही तरीके से करनी है, तब वो अपना काम करेगी। अगर आपने थोड़ी सी भी उसमें गलती की तो मेडिसिन चेंज हो जानी है, ठीक है ना, मेडिसिन चेंज हो जानी है। उम्मीद करूंगा आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।